जय श्री राम दोस्तों, ये है बजाज की फ्रीडम बाइक सीएनजी वाली। ठीक है, इसमें टाइमिंग चेन की नॉइस आ रही थी, तो इसलिए मैंने इसका टेफिट कवर खोला और सर्विस का आइटम खोला। तो आप देख सकते हैं इसकी टाइमिंग चेन टेंशन लोड होते हुए भी इतनी ढीली पड़ी, मतलब ख़त्म हो गई है। मैंने कस्टमर को पूछा कि आपने सर्विस कब करी, तो उन्होंने बोला 6-8 महीने पहले करी थी और ऑयल बीच में हम चेंज कराते रहते थे। और मैंने कहा किलोमीटर के हिसाब से, उन्होंने बोला नहीं, हमने रैंडमली चेंज कराया। तो अभी जब मैंने इसका इंजन ऑयल निकाला तो इसमें इंजन ऑयल सिर्फ 250-300 ग्राम था। सर्विस का आइटम सारे ख़राब हो चुके थे। अब मैं इसका चेंज करूँगा, सब रिप्लेस करूँगा, तो 2,500-3,000 रुपये गाड़ी सर्विस कराए।